जय श्री सीताराम। जो केवल पित आयुष ताता, तो जन जाहु जाने बड़ी माता। जो पितु मात कहे ओ बन जाना, तो कानन सत अवध समान। हे तात, यदि केवल पिताजी की ही आज्ञा हो तो माता को पिता से बड़ी जानकर वन को मत जाओ, किंतु यदि पिता माता दोनों ने वन जाने को कहा है तो वन तुम्हारे लिए सैकड़ों अयोध्या के समान है। पितु वन देव मातु वन देवी, खग मृग चरण सरोरुह सेवी। अंतहु उचित नृपहु बनवासु, भय विलोक होई हरासु। वन के देवता तुम्हारे पिता होंगे और वन देवियां माता होंगी। वहां के पशु पक्षी तुम्हारे चरण कमलों के सेवक होंगे। राजा के लिए अंत में तो वनवास करना उचित ही है। केवल तुम्हारी सुकुमार अवस्था देख हृदय में दुख होता है। बड़े भागी बनु अवध अभागी, जो रघुवंश तिलक तुम त्यागी। जो सुत कहो संग मोहे लेहु, तुमरे हृदय होए संदेहु। हे रघुवंश के तिलक, वन बड़ा भाग्यवान है और यह अवध अभागा है जिसे तुमने त्याग दिया। हे पुत्र, यदि मैं कहूँ कि मुझे भी साथ ले चलो तो तुम्हारे हृदय में संदेह होगा कि माता इसी बहाने मुझे रोकना चाहती है। पूत परम प्रिय तुम सब ही के, प्राण प्राण के जीवन जी के। जे तुम कहो मात बन जाऊं, मैं सुने बचन बैठे पछताऊं। और कौशल्या माता कहती है, हे पुत्र, तुम सभी के परम प्रिय हो, प्राणों के प्राण और हृदय के जीवन हो। वही प्राणाधार तुम कहते हो कि माता मैं वन को जाऊं और तुम्हारे वचनों को सुनकर बैठी पछताती हूँ। यह विचार नहीं करऊं हट, झूठ स्नेह बढ़ाए। माने मात कर नात बल, सुरति विसर्जन जाय। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। यह सोचकर झूठा स्नेह बढ़ाकर मैं हट नहीं करती। बेटा मैं बलैया लेती हूँ, माता का नाता मानकर मेरी शुद्ध भूल न जाना। दीव बितर शब तुम्हें गोसाई, राखहु पलक नयन की नाई। अवधि अम्ब प्रिय पर जनमीना, तुम करुणा कर धर्म धुरीना। हे गोसाई, सब देव और पितर तुम्हारी वैसी ही रक्षा करें जैसे पल के आंखों की रक्षा करती हैं। तुम्हारे वनवास की अवधि 14 वर्ष जल है। प्रियजन और कुटुंबी मछली हैं। तुम दया की खान और धर्म की धुरी को धारण करने वाले हो। अश विचार सो करहु उपाय, सबह जियत जेहि बेटहु आई। जाहु सुखे न बनहि बल जाऊं, कर अनाथ जन परे जन गाऊं। ऐसा विचार कर वही उपाय करना जिसमें सबके जीते जी तुम आ मिलो। मैं बलहारी जाती हूँ। तुम सेवकों, परिवार वालों और नगर भर को अनाथ करके सुखपूर्वक वन को जाओ। शब कर आज सुकृत फल बीता, भयउ कराल कालो विपरीता। बहुविध बिलपि चरण लपटानी, परम अभागे ने आप जानी। आज सबके पुण्यों का फल पूरा हो गया, कठिन काल हमारे विपरीत हो गया। इस प्रकार बहुत विलाप करके और अपने को परम अभागिनी जानकर माता श्री रामचंद्र जी के चरणों में लिपट गई। दारुण दुषह दाहु उर्व्यापा, बरने न जाहे विलाप कलापा। राम उठाए मात उरलाई, कहे मृदु बचन बहुरे समझाई। हृदय में भयानक दुस्सह संताप छा गया। उस समय के बहुविध विलाप का वर्णन नहीं किया जा सकता। श्री रामचंद्र जी ने माता को उठाकर हृदय से लगा लिया और फिर कोमल वचन कहकर उन्हें समझाया। समाचार ते समय सुन सिय उठी अकुलाय, जाय सासु पद कमल जुग बंदे बैठे शेरुनाय। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। उसी समय यह समाचार सुनकर सीता जी अकुला उठी और सास के पास जाकर उनके दोनों चरण कमलों की वंदना कर सिर नीचा करके बैठ गईं। दीन असीस सासु मृदुबानी, अति सुकुमार देखी अकुलानी। बैठे नमित मुख सोचति सीता, रूप राशि पति प्रेम पुनीता।
सास ने कोमल वाणी से आशीर्वाद दिया। वे सीता जी को अत्यंत सुकुमारी देखकर व्याकुल हो उठी। रूप की राशि और पति के साथ पवित्र प्रेम करने वाली सीता जी नीचा मुख किए बैठी सोच रही हैं। चलन चहत बन जीवन नाथु, कह सुकृत शन होए साथु। की तनु प्राण के केवल प्राण, विध कर तब कछु जाए न जाना। जीवन नाथ प्राणनाथ बचन को चलना चाहते हैं। देखें किस पुण्यवान से उनका साथ होगा। शरीर और प्राण दोनों साथ आएंगे या केवल प्राण ही उनके साथ होगा। विधाता की करनी कुछ जानी नहीं जाती। चारु चरण नख लेखति धरनी, नुपुर मुखुर मधुर कबि बरनी। मनहु प्रेम बस बिनती करही, हमय सीय पद जने परिहरही। सीता जी अपने सुंदर चरणों के नखों से धरती को रोती रही हैं। ऐसा करते समय नुपुरों का जो मधुर शब्द हो रहा है, कवि उसका इस प्रकार वर्णन करते हैं कि मानो प्रेम के वश होकर नुपुर यह विनती कर रहे हैं कि सीता जी के चरण कभी हमारा त्याग न करें। मंज विलोचन मोच तिवारी, बोली देखि राम महतारी। तात सुनहु सिय अति सुकुमारी, सास ससुर पर जन ही प्यारी। सीता जी सुंदर नेत्रों से जल बहा रही हैं। उनकी यश दशा देखकर श्री रामचंद्र जी की माता कौशल्या जी बोली, हे तात सुनो, सीता अत्यंत ही सुकुमारी है तथा सास ससुर और कुटुंबी सभी को प्यारी है। पिता जनक भूपाल मन, ससुर भान कुल भान। पति रघुकुल कैरव विपिन, विद गुण रूप निधान। सियावल रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। इनके पिता जनक जी राजाओं के शिरोमणि हैं। ससुर सूर्यकल के सूर्य हैं और पति सूर्यकुल रूपी कुमुद वन को खिलाने वाले चंद्रमा तथा गुण और रूप के भंडार हैं। बोलो सियावल रामचंद्र की जय।